अगर कुछ जालिम और बेरहम औरतें अपनी हस्बैंड की इस तरह से जान ले रही हैं, तो क्या कभी ऐसे केस नहीं हुए हैं कि किसी हस्बैंड ने अपनी वाइफ की जान ली हो? हुए ना, कितने सारे हुए हैं। तो इन बेरहम औरतों की वजह से जो अपने हस्बैंड को इस तरह से मार रही हैं, हम उन औरतों को कैसे भूल सकते हैं जो हमारे लिए, हमारे परिवार के लिए, हमारे बच्चों के लिए अपनी ख्वाहिशों को मार रही हैं। मैं मर्द हूं, लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि वफा क्या चीज है, ये औरत ही हमें सिखाती है। कितने सारे केस हमारे सामने ऐसे आते हैं कि जब एक बीवी हस्बैंड को छोड़कर दुनिया से चली जाती है, तो बहुत सारी परसेंटेज मर्दों की ऐसी है जो दूसरी शादी कर